हेलो दोस्तों, मुझे इस लकड़ी के ऊपर एक होल करना था तो करना। लेकिन ड्रिल मशीन खराब हो गई। तो मेरे पास है 775 डीसी मोटर। अब इससे बनाऊंगा ड्रिल मशीन। इसके लिए मैंने ऑनलाइन मंगाया है ये ड्रिल चक। ये मुझे 350 रुपए में मिल गया और इसके अंदर मुझे इतना सारा सामान मिल गया। जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। अभी एडेप्टर को मैं डीसी मोटर के शाफ्ट के ऊपर लगा देता हूँ। अब ड्रिल चक को एडेप्टर के ऊपर बिठा देते हैं। अब इसमें लगा देते हैं ड्रिल बीट और ये बन गई हमारी छोटी सी ड्रिल मशीन। अब 12 वोल्ट एडेप्टर से पावर सप्लाई दे देते हैं और करते हैं इसकी टेस्टिंग।